मेरा नाम संदीप है, मुंबई महाराष्ट्र से आया हूँ। संदीप मुंबई महाराष्ट्र से। आज आप क्या करने जा रहे हैं ये अभी- दिखाएंगे कुछ आप? अभी हम लोग डबल डेकर मिला है करने के लिए, ऑन बोर्ड मिला है। अच्छा, डुअल डेकर आपको ऑन मिला है? हाँ, नहीं हमको इंस्टीट्यूट से मिला है। इंस्टीट्यूट ने ही दिए हैं। और ये बोर्ड आप देख सकते हैं, बोर्ड एकदम फ्रेश है, कोई इस पे काम नहीं हुआ है। जी सर, मैंने भी रिकॉल किया है, अभी चालू हो गया ये। ऑन है। जैसा पहले क्या कंडीशन पहले हैंगिंग लोगो पे था। हैंग ऑन लोगो पे था। ये हैंग ऑन लोगो पे इन्हें बोर्ड दिया था। और सर ये बोलूँगा कि और जिसको सीखना होगा यहाँ पे आ सकते हैं, अच्छा सिखाया जाता है।